रश्मिरथी का तृतीय सर्ग बहुत ही प्रसिद्ध सर्ग है। राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा तृतीय सर्ग में भगवान श्री कृष्ण के विराट रूप को अद्भुत रूप से दर्शाया गया है। लेकिन उस तृतीय सर्ग का दूसरा भाग भी उतना ही ओजस्वी और अद्भुत है। रश्मिरथी के तृतीय सर्ग के इस दूसरे भाग में जब भगवान श्री कृष्ण सभा को छोड़कर वापस चलते हैं तो रास्ते में उन्हें कर्ण मिल जाता है और भगवान श्री कृष्ण और कर्ण के बीच का संवाद ही तृतीय सर्ग का दूसरा भाग है। भगवान श्री कृष्ण कर्ण को समझाते हैं कि पूरी कौरवी सेना और दुर्योधन तुम्हारे ही भुजबल पर और तुम्हारे ही भरोसे पर पूरा का पूरा महाभारत युद्ध, जिसमें कि करोड़ों लोगों की जान जाने वाली है, उसको ठान के बैठा है। अगर तुम पांडवों के पास आ जाओ, जो कि तुम्हारे असली भाई भी हैं, अगर उनके पक्ष में तुम आ जाओ तो ये विराट युद्ध जो होने वाला है ये रुक सकता है। लेकिन किस प्रकार कर्ण ने भगवान श्री कृष्ण को उत्तर दिया और किस तरह से अपनी वचनबद्धता को निभाया, ये सभी अद्भुत तरीके से दिनकर ने रश्मिरथी के तृतीय सर्ग के इस दूसरे भाग में बताया है। तो आइए सुनते हैं दिनकर की ये कालजयी रचना। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समतम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन तो मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम्ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी दुर्योधन को भारी है, मति गई मूड की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निशन्न विषन्न पिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है क्या मैं और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, समराग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू मात्र एक उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्षिका प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सर चाप उठाए 4 पहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब मान कहा इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, हैं जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पाँव पखारेंगे। पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्मादिग चमर डुलाएगा। पहरे पर पात प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुखमय होगा, कोई न कहीं दुखमय होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तजरण रोक सके, भूखा हर भागी सोक सके। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ।
फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है। दिन मणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ उन्मति यह सोचा करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल निज तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास दस्तक जिसको पालती उदर में रख जिसको जीवन का अंश खिलाती है अंतर का रुधिर पिलाती है। आती उसको फिर फेंक कहीं नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण जिस माँ ने किया मेरा जनन वह नारी नहीं कुल पाली थी सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका हिय था सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया माताओं को बदनाम किया। माँ का पय भी न पिया मैंने उल्टा अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही सबकी भौं मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता जो कुछ बीता मुझ पर बीता जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा माँ की ममता पर हुई न वृथा। छिपकर भी तो सुधि ले न सकी छाया अंचल की दे न सकी। पाँच तनय फूली फूली दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर सुत के धन धाम गंवाने पर या महानाश के छाने पर अथवा मन के घबराने पर। नारियां सदैव हो जाती हैं बिछड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में वह शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा कुंती को काट ना खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय था यह समाज निष्ठुर निर्दय। किंचित न स्नेह दिखाता था विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके आंचल के तले छिपा करके चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको जननी है वही तजूं किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए सच है कि झूठ मन में बुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया निपटा दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते हैं जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है बढ़कर सहोदर भ्राता से है। राजा रंक से बना करके यशमान मुकुट पहना करके बाहों पर मुझे बिठा करके सामने जगत के ला करके क्या क्या करतब न किया उसने मुझको नवजन्म दिया उसने। है ऋणी कर्ण का रोम रोम जानते सत्य यह सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है केशव यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा केशव मैं उसका साथ न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी होऊंगा दुर्योधन को धोखा दूंगा।
रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयस उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय, संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूँगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ दिया, संबंध अनोखा जोड़ दिया। कोई कहीं भी न चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तप त्यागशील जब योग ज्ञान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहाऊँगा, किसको क्या मुख दिखलाऊँगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य। सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कोई किनारा है। ले लील भले ये धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यह सुयस सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर, चलता न छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ बस एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूँगा क्या, अपने प्रण से विचलूँगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्णमति यह मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो। अलग खड़ा तटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने। उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोल सकता है धन। धरती की तो क्या है विषाद, आ जाए यदि बैकुंठ हाथ। तो उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों पर धर दूं। सिर लिए स्कंद पल चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले बढ़कर उसको अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे कुछ और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झड़ती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नरकर प्राप्त विभव। चिंता प्रभूत अपतल्य हास, कुछ जाति चित्त कुछ क्षण विलास। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान हृदय का देते हैं।
प्रासादों के कनकाब शिखर होते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। होकर समृद्धि सुख के अधीन, मानव होता नित तपत क्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपत घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। लड़खेत पाटना है मुझको, अरिपाश काटना है मुझको। अब देर नहीं की जय केशव, अब शेर नहीं की जय केशव। धनु की डोरी तन जाने दें, संग्राम तुरंत ठन जाने दें। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रखिए। वे इसे जान यदि जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हों सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, सर से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नववे बिहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधेय उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सतबार धन्य, तुझसा न कोई मित्र अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान, नरता का है भूषण महान।